warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Amma ba'd, fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bahre nurko kalam mein mutasad hokar ilfazo mani ke jin motiyon ki mala aapke galon ki zinat banane chala hoon wo kuch yun hai ki hum azad hain sabre alwaqat hum azad hain aaj kuch arbab danish ek sawal par sar jode baithe hain ki kya hum azad hain kuch ya hishau kya main pakistan ke 70 saal guzar jane ke baad kyun ye sochne par majboor hain ये सोचने पर मजबूर हैं कि 1947 में मिलने वाली आजादी बेईमानी को नहीं जी सदर अली वकार इस पाक सरजमीन में नापाक जुबान इस्तेमाल करने वालों की कोई कमी नहीं इस किशोर में जिसके मुंह में जो आता है आजादी सराय के नाम पर वो कहने से गुरेज नहीं करता इस मरकज यकीन में बेयकीनी का ये आलम है कि अभी तक हम खुद को आजाद तसव्वुर करने से कासिर हैं जनाबे अली सरदार जनाबे अली जनाबे वाला कि मैं खुद को गुलाम कहूँ तो 1947 में मिलने वाली 1947 में लूटने वाली असमतें मेरी चादर चार दीवारी का तो खुद करने लगती है मैं खुद को गुलाम कहूँ तो अंग्रेजों पर चढ़े शेर खारों के शेर और मेरी सोच का मातम पीने लगती है मैं खुद को क्या महसूस करने लगूँ तो इस आजाद मैं खुद को क्या महसूस करने लगूँ तो इस आजादी पर ना मैं खुद को इस शेरों खान के साथ मेरी सोच का मातम पीरने लगती है मैं खुद को क्या महसूस करने लगूं तो इस आजादी पर जान निशान करने वाले शहदा जन्नत के बाद हम उसे अपने लहू का हिसाब मांगने लगते हैं 1965 में मिलने वाली इस आजादी की हिफाजत की खातिर टैंक से टकरा जाने वाले मुझसे कहते हैं कि तुम आजाद हो पति राशद और सरवर के लहू बास का यही कहते हैं कि तुम आजाद हो जनाबे वाला चांदी की सुनहरी चोटियों और नाचक बम के धमाके अल्लाह अकबर का नारा लगाकर मेरी आजादी की रुई सुनाता है जनाबे वाला हमारे गोली बात हमारे गोली पत्थर और शहीद इस बात की हिफाजत के लिए सरहदों पर पहरा देते हैं आजाद फजाओं में गजते सोना के शहीद हमसे ये कहते हैं हमने रोंदा है बेअपानों को सेहराओं को हमने रोंदा है बेअपानों को सेहराओं को हम जो पढ़ते हैं तो पढ़ते ही चले जाते हैं हम जो पढ़ते हैं तो पढ़ते ही चले जाते हैं हमसे बाकी खैर ये दरिया ये समुद्र ये पहाड़ हम नई तारीख बताते हैं ऐ वतन तूने पुकारा तो लहू खोल था ऐ वतन तूने पुकारा तो लहू खोल था तेरे बेटे तेरे जाबाद चले जाते हैं सदर अली वकार इन जालिमों से कह दो कि होश के ना भूले कोई खुद को गुलाम कहकर हम जायकी का अंशों का मजाक नहीं उड़ा सकते खुद को गुलाम कहकर हम तो सब एक बात पर इल्जाम तराजी नहीं कर सकते खुद को गुलाम कहकर पाक सर जमीन शाह बात पे भी ईमानी नहीं कर सकते खुद को गुलाम सब करके हम सब सलामी पर जब सब सलामी पूजा को सलाम करने से हम दस्तरदार नहीं कर सकते जनाबे अली सरकार गुलाम देखते हैं तो आए कश्मीर के लहू लहू चोटियों पर नजर करवा दो गुलाम देखते हैं तो आए फलस्तीन के हो शाम शब रोज का जैसा ले आजादी की कैद का अंदाजा लगाना है तो बर्मा के साथ साथ लाचों से पूछने लें आजाद की मानी समझने हैं तो वहां भी एक नजर डालते जाए जहां गाय मुसीबत करने पर कितने माओ के लाल जीवा कर दिए जाते हैं जनाबे अली वकार मेरे बदन का लहू मेरे बदन का लूलू इस आजादी पर कुर्बान हो मेरे बदन का लूलू इस आजादी पर कुर्बान हो मेरे लहू का कतरा एक पाक जमीन की हिफाजत के लिए मेरे लहू में बकौल इमारत पड़ा है क्योंकि तख्त और तख्त में हम एक चला करते हैं हम अजब शान से दुनिया में जिया करते हैं हमने इस वक्त से सीखा शहादत का सबक माओ की गोद में जब दूध पिया करते हैं तो क्या चीज बंदूक किसे कहते हैं तो क्या चीज बंदूक किसे कहते हैं हम तो टैंकों की सभी चीज दिया करते हैं आप इस मांग को शुक्रिया